हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल न्यू ब्लॉग रे। आज चलते जीवा मो पछड़ी बैक साइड रे देखि पाछे आपण अछंती रिलायंस डिजिटल आज बर्तमान इंस्टार गोटे 360 4K कैमेरा न्यू एक्शन कैमेरा आने को जाऊँगी। तो ब्लॉगिंग पे मझे किस दिन ब्लॉगिंग बंद थी कैमेरा पे। तो चलतु लेट्स गो। देखो फ्रेंड्स, इंस्टार 361R कैमेरा अच्छी। तो आप रिलायंस डिजिटल को आसले भी आप देखिपारे। यहाँ हूँ आउ गोटे इंस्टा 360 गो टू स्मॉल कैमेरा अच्छी, किंतु राइडिंग पे परफेक्ट नुह। जदि आप ब्लॉगिंग कर तो ठीक अच्छे घरे चलो। यहाँ तो हूँ GoPro, आप जानते 11 Pro, किंतु GoPro अपेक्षा आपको इंस्टा 360 बेस्ट आसो। प्राइस रे देखा गले तो अधिक अच्छी GoPro 11, किंतु इंस्टा बर्तमान 360 मार्केट बहुत चलती ना फेमस। तो मुझे बर्तमान सिलेक्शन कर देची इंस्टा 350 4K एक्शन कैमेरा। देखो बर्तमान तो जाइए मैडम बर्तमान बिल बन के आने, बिल बन के आने पर आपको अनबॉक्सिंग करा आप देखिए। आधे एक्स्ट्रा फैसिलिटी क्या है, 360 डिग्री रोटेड एंगल। तो आप वीडियो जो बनइबे 360 डिग्री रे, तो ये पूरा क्लारिटी सहित आसची। नाइट विजन भी आधे दूसरी। देखो बर्तमान मैडम आसिले ओपन कले, अनबॉक्सिंग चलती। तो आधे कौन कौन रोचे अनबॉक्सिंग कले आपको सीन करेंगे। चार्ज थी बना भीतर। बर्तमान फाइनली अनबॉक्सिंग हो गला। यहाँ हूँ बैटरी, बैटरी भी बहुत बढ़िया देती। और यहाँ आप जॉइंट करेंगे, खोली भी पारे। तो यहाँ 3टा सेक्शन से डिवाइड कर दी। बैटरी गोटे सेक्शन, तार कैमेरा लेंस गोटे सेक्शन, और डिस्प्ले गोटे सेक्शन, और आक्सेसरी कौन कौन देती है भी आपको देखिए। देखो बॉक्स भीतर तार आक्सेसरी देती। फास्ट देची चार्जर पिन देची टाइप सी रो। नॉर्मल भी आप घर यदि टाइप सी चार्जर पिन थी से भी आप चार्ज करेंगे। आ भर अच्छी तार आप माउंट हेलमेट रे लगे कि आप जब लगे स्टिक रे, तो से तो माउंट दरकार ना। तो से बॉक्सटा भी देची। यहाँ हूँ तार नटटा टाइट करने। बैटरी देखो पूरा तो लुक्स केमती शानदार लुक्स करची। बैटरी 2 घंटे भी बैटरी चार्ज फुल हो तार बैटरी बैकअप रोचे 2 घंटा। आउ कैमेरा कथा तो भाई न कहले चले, गजब लुक्स होती। मार्केट बर्तमान नुआ लॉन्च कर ऑनलाइन देखिए रेट अधिक अच्छी। तो आप पाखे जो थी रिलायंस डिजिटल, तो सीटी जाकि कम प्राइस रे आनीपर। 10% डिस्काउंट रोचे डिजिटल तरफ। बर्तमान यहाँ फिटिंग चलती कैमेरा सहित तार बैटरी परफॉर्मेंस। तापर देखिए आप केमती देखा जाए फिटिंग कर सारा पर फुल लुक। बर्तमान तक ओपन करा तो स्विच पावर बटन ऊपर रोचे। पावर बटन ऑन कला। देखो ऑन कला तार डिस्प्ले शो कर इंग्लिश लैंग्वेज सिलेक्शन कर। बैटरी लो अच्छी से पुणी स्विच ऑफ हो गला। टिके समय वेट कर चार्ज बस सारा। फ्रेंड्स फाइनल तो हमें रिलायंस डिजिटल बर्तमान इंस्टा कि सारे कैमेरा एक्शन कैमेरा 360। चलतु 4K घर को गलापर रिव्यू आप देखेबी ओपन करी। फ्रेंड्स मुझे घर को गलापर अनबॉक्सिंग करके कैमेरा फुल सेटअप देखे बोली। तो आसन देखो बर्तमान कैमेरा फुल सेटअप होगी अच्छी। ये हूँ ट्राइपॉड। देखो आपन को ऑनलाइन भी मिलो, आप ऑफलाइन भी ट्राइपॉड मगे पारे, किसी असुविधा नहीं। कैमेरार सेटअप देखो पूरा लुक्स तो माने भाई कही न सरे, अलग प्रकार लुक्स है कैमेरा। यहाँ हूँ फ्रंट लुक्स। ये हूँ बैक साइड। आप बैक साइड डिस्प्ले अच्छी, आपको ओपन करके देखो बर्तमान कैमेरा। आर ऊपर 2टा स्विच अच्छे आप देखो। गोटे हूँ ऑन ऑफ स्विच, गोटे हूँ आप शूटर स्विच। आप क्लिक कले फोटो क्लिक हो। कैमेरा देखो बर्तमान ऑन हो गला। डिस्प्ले बैक साइड अच्छी, तार डिस्प्ले बैक साइड शो कर।
देखो तार डिस्प्ले बैक साइड अच्छी बैक साइड डिस्प्ले शो कला बर्तमान 4K रो मो सिम कार्ड पकईनी से देखो नो SD कार्ड आपड़ SD कार्ड V30 पकेबू पड़ो कारण आप नॉर्मल SD कार्ड पकेले शो करनी तो आपको V30 ही पकेबू पड़ो। हेलमेट भी सेटअप बन देखो हेलमेट रो फुल सेटअप होगी बहुत जल्दी पलि आसी ब्लॉगिंग कैमेरा रिव्यू देखा आपण मानू तो से टाटा बाय गुड नाइट नया ब्लॉग रे बहुत जल्दी देखा हुआ इंस्टा 360 1 आवर रिव्यू।